कभी सोचा है कुछ लोग हर बार हार के भी जीत जाते हैं बिकॉज दे अंडरस्टैंड फेलियर इज नॉट द एंड, इट्स फीडबैक। इलॉन मस्क ने जब 3 बार रॉकेट फेल किया था तब पूरी दुनिया ने कहा था कि ये पागल है, लेकिन चौथी बार स्पेसएक्स ने हिस्ट्री क्रिएट कर दी। स्टीव जॉब्स को खुद अपनी कंपनी से निकाला गया पर उन्होंने कमबैक करके पूरी दुनिया बदल दी, क्योंकि ये लोग गोल्स पे नहीं सिस्टम पे काम करते हैं। एटॉमिक हैबिट कहता है यू डोंट राइज टू द लेवल ऑफ योर ड्रीम, यू फॉल टू द लेवल ऑफ योर सिस्टम। तो चाहे एक छोटी हैबिट ही क्यों ना हो, डेली कंसिस्टेंसी रखो, बिकॉज सक्सेस किसी एक मोटिवेटेड डे का रिजल्ट नहीं होता, वो रोज के बोरिंग एफर्ट्स का रिजल्ट होता है। मैं तुम्हें सिखाता हूँ वो माइंडसेट एंड सिस्टम जो बिलियनर्स यूज करते हैं। सोच लो 1 डे या डे 1 फॉलो करो अगर तुम भी अपनी हर हार को जीत में बदलना चाहते हो।